वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं आपको दिखाऊंगा कि रेफ्रिजरेटर में कंप्रेसर किस तरीके से लगाते हैं। तो चलिए देखते हैं और आपको भी सिखाते हैं कंप्रेसर फ्रिज में किस तरीके से इंस्टॉलेशन करते हैं। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, चलिए चलिए और आपको दिखाते हैं। तो ये देखें दोस्तों, मैंने इस रेफ्रिजरेटर का पहला कंप्रेसर उतार दिया और न्यू कंप्रेसर इसमें लगा दिया। अभी चलते हैं और इसके पाइप वगैरह भी लगाते हैं। पहले इसको 1/6 का कंप्रेसर लगा हुआ था, लेकिन इन लोगों के पास थोड़ा सा बड़ा कंप्रेसर है, 1/4 का था। तो हम लोगों ने इंस्टॉलेशन कर दिया, क्योंकि इसका कंडेंसर जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, इसलिए ये भी इसको इंशाल्लाह चल जाएगा। तो चलिए इसको वेल्डिंग करके भी आप लोगों को दिखाते हैं और इसके पाइप वगैरह लगा के फिर तैयार करके भी दिखाते हैं। आप लोगों ने वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि आप लोगों को मुकम्मल तौर पे समझ आ सके कि किस तरीके से कंप्रेसर इंस्टॉलेशन करते हैं रेफ्रिजरेटर में। तो चलिए आपको सिखाते हैं, आपको दिखाते हैं कि इसको किस तरीके से इंस्टॉलेशन करते हैं। तो दोस्तों ये देखें, मैंने इसमें कंप्रेसर के पाइप वगैरह भी वेल्डिंग कर दी हैं। तो अभी इंशाल्लाह इसमें आप लोगों को गैस भी डाल के दिखाते हैं। ये देखो, मैंने अच्छे तरीके से इसके पाइप को वेल्डिंग कर दी है। ये इसकी दाईं साइड पे जो 2 पाइप हैं, एक होता है इसमें गैस डालने वाला, दूसरा होता है डिस्चार्ज का पाइप जिससे रेफ्रिजरेटर के अंदर गैस जाती है। और जो ये बाईं साइड पे पाइप है, ये इसका कूलिंग वाला पाइप होता है, यानी कि फ्रीज़र का पाइप होता है जिससे गैस वापसी आती है, वापस कंप्रेसर में आ गिरती है। ये देखिए, मैंने कंप्रेसर को कलर भी कर दिया ताकि कंप्रेसर काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगे, क्योंकि फ्रिज के जो हमारे फ्रिज के मालिकान हैं, हमारे कस्टमर हैं, उनका ये कहना था कि हमें रेफ्रिजरेटर का कंप्रेसर कलर करके भी आप लोगों ने देना है। तो मैंने इसको कलर भी किया और अभी इसमें गैस इंस्टॉलेशन कर रहे हैं। इंशाल्लाह गैस इंस्टॉल करके फ्रिज को मुकम्मल तौर पे तैयार करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो दोस्तों देखें, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लग रही है। मैंने इसमें गैस इंस्टॉलेशन कर दी है। ये देखें, इसमें गैस का प्रेशर आ रहा है 15 आ रहा है। अभी जैसे ही गैस का प्रेशर 20 पे जाएगा तो इंशाल्लाह रेफ्रिजरेटर बिल्कुल ओके हो जाएगी। इंशाल्लाह रेफ्रिजरेटर को बिल्कुल ओके तैयार करके भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो दोस्तों, जो भी मसला है आप लोगों के साथ, कोई भी मसला है रेफ्रिजरेटर का, तो आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह इस वीडियो में अपना नंबर भी लाजमी दे दूँगा। आप लोग व्हाट्सएप पे भी रब्ता कर सकते हैं और कमेंट में भी पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह आपके कमेंट का भी जवाब दिया जाएगा। और व्हाट्सएप पे अगर आप लोग मुझे मैसेज करेंगे तो व्हाट्सएप का भी जवाब आप लोगों को जल्द से जल्द दिया जाएगा। तो ये देखें दोस्तों, रेफ्रिजरेटर मुकम्मल तौर पे तैयार हो चुकी है। मुकम्मल तौर पे इसमें कूलिंग हो गई है, बिल्कुल ठंडी हो गई है और माशाल्लाह से बिल्कुल ओके हो गई है ये रेफ्रिजरेटर। क्योंकि ये बहुत साफ़ सुथरी रेफ्रिजरेटर थी, इसलिए हम लोगों ने इसका कंप्रेसर चेंज करके दिया है इन लोगों को। और ये हायर की रेफ्रिजरेटर है और डोर मॉडल है। ये देखिए, आइस आ चुकी है नीचे वाली प्लेट में भी। और मालकान बहुत खुश हो गए हैं और उनका कहना ये है, वो वीडियो में आ नहीं थे सकते, नहीं तो उनको भी ला के आप लोगों को दिखा देना था। अभी इसके पाइप वगैरह चेक कर लेते हैं कि कहीं पे लीकेज तो नहीं है, क्योंकि इसमें गैस मुकम्मल हो चुकी है। मैंने गेज वगैरह उतार लिया। अभी इसके पाइप भी चेक करेंगे, क्योंकि मेरा हम लोगों तमाम लोगों को भी जो है ना, मैकेनिक को ये चेक करना चाहिए रेफ्रिजरेटर को मुकम्मल तौर पे तैयार करने के बाद कि इसमें कहीं लीकेज तो नहीं रह गई है। क्योंकि बाद में फिर ये होता है कि कस्टमर दोबारा कंप्लेन लेके आए तो वो बंदा अच्छा नहीं लगता। इसलिए रेफ्रिजरेटर को पहले चेक कर लेना चाहिए कि इसका कोई पाइप लीकेज तो नहीं रह गया। तो दोस्तों, आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर दें, ताकि आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों, किसी भी किस्म का मसला या आप लोगों के साथ रेफ्रिजरेटर न्यू लेनी हो या मशवरा लेना हो, तो इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं अपना व्हाट्सएप नंबर भी दूंगा। क्योंकि कुछ लोग, काफ़ी ज़्यादा लोग कहते हैं कि आप वीडियो में नंबर नहीं शेयर करते हैं। तो इंशाल्लाह इस वीडियो में हम अपना नंबर भी शेयर कर दो। मुझे